चैनल और एक बार फिर से मैं कुछ नया करने जा रही हूँ। आज मेरे और मेरे भाई का मन है कुछ स्नैक्स खाने का और चीज़ बॉल्स हमारे फेवरेट हैं। सो आज मैं बनाऊंगी चीज़ बॉल्स। इंग्रेडिएंट्स सब रेडी हैं। हमने पोटैटोज पहले बॉईल करके हमने उनको मैश कर दिया है। इसमें हमें ग्रेटेड चीज़ लगेगी, कॉर्नफ्लावर लगेगा, मैदा लगेगा, ये फ्रोज़न धनिया लगेगा, ये स्वीट कॉर्न लगेगा, क्रश ब्रेड क्रम्स लगेंगे, थोड़ा सा अनियन भी मैंने ग्रेट किया हुआ है। और मसालों की बात करें, स्पाइसेस की बात करें तो स्पाइसेस में हमें नमक, क्रश्ड कोरिएंडर, क्रश्ड ब्लैक पेपर, ऑरिगेनो, थोड़ा सा मैदा और क्रश्ड रेड चिलीज लगेंगी। तो लेट्स बिगिन। मैं आपको बताती हूँ कि ये कैसे बनाना है। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने कहा कि आलू हमने बॉईल करके मैश करके रख दिया। अभी आलू में हम सबसे पहले डालेंगे सॉल्ट। तो सॉल्ट टू टेस्ट, जो भी आप जितना भी सॉल्ट खाते हैं उतना सॉल्ट आप इस मिक्सचर में मिक्स कीजिए। मैं थोड़ा सॉल्ट ज़्यादा रिस्क नहीं लेती, कम ही डालती हूँ। सॉल्ट के बाद हम इसमें अनियन डालेंगे। हमने इसमें एक बड़ा अनियन ग्रेट करके रखा था ऑलरेडी। अनियन मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वीट कॉर्न मिक्स करेंगे। अब इसमें हम मिक्स करेंगे कोरिएंडर पाउडर, जिसको हमने क्रश किया है। ये मिर्ची बहुत ही ज्यादा तेज है तो मैं थोड़ी सी डालूंगी रेड चिली। अगेन वी क्रश्ड इट। ऑरिगेनो, ब्लैक पेपर, and मैदा, like 1.5 स्पून मैदा। अब हम ये सबको मिक्स कर देंगे अच्छे से। मेक श्योर यू हैव टू मिक्स इट रियली वेल। और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीज। हमने चीज ऑलरेडी ग्रेट करके रखी है। इसमें हम ये सारी चीज ऐड कर देंगे। बेटर आई यूज माई हैंड्स। हाथ से अच्छे से मिक्स होगा। ये जो फ्रोजन धनिया है, फ्रोजन कोरिएंडर है, ये डालेंगे हम। सब कुछ आप अपने हिसाब से डालिए। मैं फिर भी थोड़ा सा क्वांटिटी आपको बताती रहूंगी, पर जितना आप लोग, कुछ लोग धनिया ज्यादा पसंद करते हैं, कुछ लोग धनिया कम पसंद करते हैं। तो ये हमारा मिक्सचर हो गया है रेडी और इसको हम ऐसे रहने देते हैं। और तब तक हम इस बोल में मैदा और कॉर्नफ्लावर ऐड कर देते हैं। और कॉर्नफ्लावर इसको ऐड करके इसमें हम पानी मिला देते हैं। और हमें बनाना है इसका पेस्ट। ओह माय गॉड, आई होप मैंने ज्यादा पानी नहीं मिला दिया। शिट, मैंने ज्यादा पानी मिला दिया। ओके, क्रीमी पेस्ट बनाना था और मैंने मिल्क बना दिया है इसको। I think I'll have to add a little more मैदा एंड कॉर्नफ्लावर into it so that इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो। ये देखिए, दूध बना दिया मैंने। तो
अब मैंने इसकी कंसिस्टेंसी सही कर दी है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर और सब मिलाना पड़ा। तो अब हम इसको यहाँ रख के ऐसे टेक दिस, ऐसे छोटे छोटे बॉल्स हम बनाएंगे और उसको ऐसे फ्लैट कर देंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा चीज सेंटर। माय मदर इज गोइंग लव इट। तो ये चीज डाल के हम इसको अच्छे से बंद कर देंगे, फिर इसको ऐसे राउंड बॉल बना लेंगे। इसको हम इसके अंदर डुबा देंगे। We'll dip it properly in this mixture like the way I'm doing it. और इसमें डिप करने के बाद जो मैंने आपको कहा था ब्रेड क्रम्स के बारे में, सो अब हम इसमें डिप करने के बाद इसको यहाँ ब्रेड क्रम्स में डिप करके that is our cheese ball. अभी फिलहाल let me keep it aside और मैं सारी balls ready करके I'll come back to you. So it is all ready. हमने सारे balls ready कर दिए हैं and now we are going to refrigerate it for 1 hour और 1 घंटे बाद में हम इन्हें फ्राई करेंगे. So see you after an hour. So हमने 1 घंटा इन्हें रेफ्रिजरेट कर दिया है, तेल गरम हो रहा है. So now let's start frying. Super excited. आज मैंने पहली बार चीज बॉल्स बनाए हैं. वाली फीलिंग आ रही है. आई थिंक ये रेड हो जाएंगे तो आई विल बी टेकिंग देम आउट. आई थिंक आई कैन ऐड मोर. वाओ, ऑलरेडी रेड हो रहे हैं. ला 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 ला. नई नई चीजें स्पेशली कुकिंग में सीखने में बहुत मजा आ रहा है मुझे. And I love the fact that I get a chance through YouTube to share all these recipes जो कि मैं भी YouTube से या फिर उसमें थोड़ा सा अपना फ्लेवर ऐड करके या फिर you check on Google या फिर आप अपने फैमिली मेम्बर्स से पूछते हो क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए. तो वैसे ही मैं भी सीख रही हूँ एंड मज़ा आ रहा है. Just show you a piece. Can't really hold it. Just have a look at this. Cheese balls, la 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 la. I can see the cheese oozing out. Why are you making so much noise? Okay. Relax. So let me just take them out. Ready? Cheese balls are ready. मुझे बहुत एक्साइटमेंट हो रही है इन्हें खाने की. एंड पता नहीं कैसे बने हैं. लेट्स सी. सबको घर में मैं चखाने वाली हूँ और आई होप कि आप लोग भी ये रेसिपी ट्राई करें और मुझे बताएं आपको कैसी लगी. एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज शेयर, सब्सक्राइब, like, subscribe and hit the bell icon. I love you guys and I'm gonna see you very, very soon.